चल भाई जल्दी चढ़। भाई ये क्या भाई मैं मोटा चढ़ता भाई हूँ, सीढ़ी तू पर अच्छे से खड़ा हुआ पकड़ना। है। हाँ हाँ जल्दी चढ़। ये तो भाई मोटे के पैर पे ही रख दी भाई। अबे तू पागल है क्या? ऐसे पकड़ेगा तो तेरे पैर का कचूमड़ बन जाएगा। रुक जा, मैं क्या दूसरा बात जुगाड़ है लगाता भाई। हूँ। अरे भाई अब ठीक है ना? ये भाई देखो अबे क्या कर ये रहे तो हैं भाई, छोटा हो सीढ़ी की गया। एक चीटी कर गया। अरे तू चढ़ तो सही, मैं इसे पकड़ता हूँ ना। अरे तुम इसे ऐसे नहीं संभाल पाओगे। बाप अरे रे। संभाल भाई लूंगा, पहले वीडियो तू को चढ़ तो लास्ट तक सही। देखे ठीक भाई, है, जैसी तेरी इच्छा। बहुत ही मजा आने वाला है भाई। ये क्या